हेलो दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल DR मेडिकल ऑफिशियल में आपका स्वागत है। आज मैं फिर एक नए मेडिसिन के साथ आप लोगों के बीच में आया हूं और आज मैं जिस मेडिसिन के लेकर के आया हूं वह है एम्ब्रोक्सोल। अगर आप एम्ब्रोक्सोल मेडिसिन के बारे में अधिक जानना चाहते हैं या इस जानकारी रखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो पर बने रहें। इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो आता रहता है। और भी किसी मेडिसिन या किसी डिजीज़ के लेकर के डाउट है तो आप हमें कमेंट में बतलाएं, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दें और हो सके तो शेयर कर दें ताकि हर व्यक्ति एम्ब्रोक्सोल मेडिसिन के बारे में अधिक से अधिक और अच्छा तरह से जानकारी रखे और इसको सही से यूज कर सके। आइए अब हम लोग एम्ब्रोक्सोल मेडिसिन के कुछ इतिहास के बारे में बात कर लेते हैं। एम्ब्रोक्सोल मेडिसिन एक मुकोलाइटिक मेडिसिन है। इस मेडिसिन का उपयोग प्रायः कब्ज या खांसी आदि में दिया जाता है। आइए इस मेडिसिन के अब हम लोग कुछ उपयोग के बारे में बात करते हैं। हम लोग इसका उपयोग फेफड़ा में ऑक्सीजन अधिक न पहुंचना और अधिक खांसी होना आदि में इसका उपयोग कर सकते हैं। इस मेडिसिन को यूज करते समय कुछ निषेध का भी ध्यान रखना चाहिए, जैसे एलर्जी आदि में इस मेडिसिन को नहीं देना चाहिए। इस मेडिसिन के हम लोग उपलब्ध के बारे में बात करें तो यह मेडिसिन टैबलेट, सिरप और इन्हेलर में उपलब्ध मार्केट में होता है। आप किसी को भी खरीद कर इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं। अगर इस मेडिसिन के हम लोग डोज के बारे में बात करें तो एक वयस्क व्यक्ति इस मेडिसिन को 120 mg प्रतिदिन दिन में दो तीन बार विभाजित मात्रा में इसे ले सकता है। और इसी मेडिसिन को अगर बच्चा में देना है तो इसे इस प्रकार देते हैं, जैसे 2 वर्ष से छोटा बच्चा है तो आप उसे 7.5 mg दिन में 2 बार दे सकते हैं। और 2 वर्ष से लेकर के 5 वर्ष का बच्चा है तो आप उसे भी 7.5 ml का डोज दे सकते हैं। अगर बच्चा 6 वर्ष से लेकर के 12 वर्ष की आयु का है तो आप उसे 10 mg दिन में दो बार आप उसे दे सकते हैं। अगर इस मेडिसिन को देने के बाद दुष्प्रभाव के बारे में बात करें तो इसका कुछ खास दुष्प्रभाव नहीं होता है, बस थोड़ा सा एलर्जी टाइप के उसे लग सकता है। और यह मेडिसिन किसी अन्य मेडिसिन के साथ कुछ खास रिएक्शन नहीं करता है। आप इस मेडिसिन को किसी भी मेडिसिन के साथ ले सकते हैं। और एक खास बात दोस्तों, अगर मेरा चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें, वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें। इस मेडिसिन का ब्रांड नेम और कुछ मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो वहां से देख करके आप इस मेडिसिन को यूज़ करा सकते हैं।